मैं आंवला चटनी बनाने जा रही हूँ। ठंडे में बहुत अच्छे अच्छे आंवले आते हैं और ये बहुत ही अच्छा होता है। देखिए कितने अच्छे अच्छे आंवले आ रहे हैं। आंवला चटनी बनाऊंगी, खट्टी मीठी चटनी। इसको मैं रख दे रही हूँ बॉयल होने के लिए। अब ये बॉयल हो जाएगा। एक धीमी आंच में 1 सीटी नहीं 2 सीटी मार दीजिए, इसको फाके फाके निकल जाएगा दोस्तों। देखिए फ्रेंड्स, ये बॉयल हो चुका है। देखिए बहुत अच्छे से ये बॉयल हो गया है। इसका खट्टी मीठी चटनी बहुत ही अच्छी होती है। देखिए इसका पीस सब अलग हो जाएगा इस तरह का। थोड़ा ठंडा होने देते हैं। ठंडा हो जाएगा तो इसको हम जो है अच्छा से जो है खट्टी मीठी चटनी बनाएंगे। आपको ज़रूर देखिए इस तरह का पीस हो जाएगा ठंडा होने के बाद। देखिए इस तरह का पीस हो जाएगा दोस्तों। ये इसका बीजा हम निकाल देंगे। इस तरह का इसका बीजा निकल जाएगा। एक खुरनी के मदद से हम इसको इसी तरह से हल्का हल्का मसल देंगे। इसको मसल देना है। खट्टी मीठी चटनी बना रहे हैं। हम इसको हल्का सा चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें मैं गुड़ डालूंगी। पूरा चलाते हुए गर्म होगा, पिघल जाएगा ये। इसको तब तक चलाते रहें जब तक इसका पानी पूरा जल नहीं जाए। और ये आंवला चटनी बहुत ही अच्छी होती है सेहत के लिए भी, बाल के लिए भी, आपके स्किन के लिए विटामिन सी से भरपूर होती है। और ठंडे में तो आंवला का सीज़न है, बहुत मिलता है। इसको अच्छा से पूरा पानी को जला देना है। अब इसमें मैं हल्का सा नमक डालूँगी। ये है काला नमक, थोड़ा सा सौंठ, थोड़ा सा हल्दी, लाल मिर्च थोड़ा सा डालूँगी। ये है काली मिर्च है, ये धनिया पाउडर है। सबको अच्छे से मिला दूँगी और थोड़ा सा मगज डालूँगी मैं। बहुत ही अच्छा बनता है। इसको पूरा अच्छा सुखा लेना चटनी को। आंवला तो इससे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। कुछ भी कमेंट करना है एक बार ज़रूर कर। अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, प्लीज़। मैं एक कोशिश कर रही हूँ आप लोग के लिए। सब्सक्राइब और लाइक बनता है। बाय।